Hello, my dear children. This is Shikha Arora, and today we are going to do class 8 science, chapter number 7, Reaching the Age of Adolescence. The main aim of this chapter is adolescence and puberty, reproductive phase in human life, role of hormones in initiating reproductive function, sex determination of an infant, hormones and endocrine system, reproductive health, gender issues and some social taboos. Warm up children. Look at the following image. What kind of change do you think take place in our body as we grow? What do these changes reflect? Discuss. तो यही चीज़ें हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे कि जब एक बेबी का डेवलपमेंट होता है एक एडल्ट में तो उसकी बॉडी में क्या क्या चेंजेस आते हैं. Human beings and animals can reproduce only after attaining a certain age. तो आपको already पता है कि भाई humans जो हैं, चाहे humans हो animals हो, जब वो पैदा होते हैं they do not have the power to reproduce. उनको एक age तक mature होना होता है तभी वो reproduction जो है वो reproduction का process जो है वो take place कर सकता है. A number of changes that occurs in the body of both male and females around this age, making them capable of reproduction. तो इनकी बॉडी में humans में अगर आप male और female की बात करो तो एक male बच्चे में और एक female बच्चे में बहुत सारे changes होते हैं at the time they reach the stage of reproduction. और वही हमें इस chapter में पढ़ना है. Adolescence and puberty. So now what is adolescence? Adolescence is the age of a child from the age of 12 to 19, जिसको हम teenage भी बोलते हैं. तो जब बच्चा 13 साल से लेके 19 साल तक का होता है तो वो एक teenager होता है. उसकी body में बहुत सारे changes आते हैं जिन changes को हम बोलते हैं puberty. Adolescence is an important stage in individual's life. It is a phase when a child attains full physical growth and reproductive maturity. तो ये वही time है जब बच्चे का full development हो जाता है और and he is capable of reproduction. A person between 12 to 19 years of age is considered as adolescent, जिसको हम teenager भी बोलते हैं. Adolescence is associated with several physical and emotional changes. तो जब बच्चा 12 साल से लेके 19 years तक की age में होता है उसकी body में बहुत सारे changes होते हैं. वो रिप्रोडक्टिवली एक्टिव हो जाता है तो ही अंडरगोज वेरियस टाइप ऑफ इमोशनल चेंजेस. उसके अंदर मेंटल इमोशनल एंड फिजिकल बहुत सारे चेंजेस जो हैं वो देखने को मिलते हैं. द प्रोसेस ऑफ फिजिकल चेंजेस बाय विच एन इंडिविजुअल बिकम केपेबल ऑफ रिप्रोडक्शन इज कॉल्ड एज प्यूबर्टी. तो प्यूबर्टी वो स्टेज होती है जब एक ऑर्गेनिज्म चाहे वो मेल हो फीमेल हो वो अपनी फुल फिजिकल ग्रोथ अटेन कर लेता है एंड इट इज़ केपेबल ऑफ रिप्रोडक्शन. अब वो रिप्रोडक्शन करने के लिए सक्षम है ऐसी स्टेज को हम बोलते हैं प्यूबर्टी. All boys and girls go through these changes. Puberty ends when an individual reaches reproductive maturity. Growth accelerates in the first half of puberty. तो जब हम एक बच्चे को देखते हैं छोटा सा बच्चा है तो आप उसको देख के नहीं बता सकते कि ये मेल है फीमेल है लेकिन जैसे जैसे वो ग्रो करता है आपको पता चलता जाता है कि ये एक लड़का है और एक लड़की है. तो देयर आर डिफरेंट टाइप ऑफ चेंजेस विच टेक्स प्लेस इन अ चाइल्ड दैट डिफरेंशिएट अ मेल चाइल्ड फ्रॉम अ फीमेल चाइल्ड. गर्ल्स यूजुअली reach full physical development by 15 to 17 years of age. तो girls की जो reproductive stage है वो शुरू होती है on the onset of periods. जब वो periods उनको होने लगते हैं that is called as menarche. That is the time when the females are reproductively active. तो girls की ये age आती है from 15 to 17 years of age. While boys typically complete puberty by 16 to 18 years of age. At time, adolescent may struggle to adjust these changes. तो क्या होता है कि जो बच्चे होते हैं they are not able to adjust along with these changes. तो उनको guidance चाहिए होती है of their parents. तब बड़े ही उनकी help करते हैं to overcome these changes. It is important therefore to learn how the body undergoes changes during adolescence. One must also understand that these changes are natural part of growing of every human being. तो सबसे पहले चेंजेस क्या आते हैं प्यूबर्टी में ग्रोथ इन हाइट. सबसे पहले बच्चों की हाइट इंक्रीज होने शुरू होती है उनके हैंड्स उनके लेग्स इंक्रीज हो जाते हैं
उनकी बोन्स जो हैं वो इंक्रीज करती हैं ताकि वो एक हाइट को अटेन कर लें. द मोस्ट सिग्निफिकेंट चेंज ड्यूरिंग प्यूबर्टी इज द रैपिड ग्रोथ इन हाइट. Initially, the girls grow faster, but about 18 years of age, both girls and boys reach their maximum height. In boys, the growth is observed to be slower initially, लेकिन वो बाद में बहुत fast growth होती है. इसीलिए boys की जो height है वो girls से ज़्यादा हो जाती है. During this growth period, the bones in legs and arms become longer, causing the person to look taller. हाइट इज़ अ हेरिडेटरी ट्रेट. तो जितने आपके पेरेंट्स की हाइट है उतनी ही आपकी भी हाइट होगी. हाँ, थोड़ी बहुत ज़्यादा भी हो सकती है अगर आप अच्छी प्रोटीनेशियस डाइट लें, बिकॉज डाइट ऑल्सो हेल्प्स इन प्रोवाइडिंग द न्यूट्रिएंट विच आर रिक्वायर्ड फॉर द गुड डेवलपमेंट ऑफ हाइट. हाइट इज़ अ हेरिडेटरी ट्रेट, मीनिंग इट डिपेंड्स ऑन द हाइट ऑफ योर फैमिली मेम्बर्स. However, for proper growth, it is necessary to eat the right kind of food during teenage years. This helps the body parts receive adequate nourishment. Changes in voice. At puberty, the larynx begins to grow. तो larynx तो आप boys के अंदर देख भी सकते हो, उनके यहाँ पे present होता है neck region में, जिसको हम बोलते हैं Adam's apple. तो boys के अंदर ये बहुत ही ज़्यादा visible होता है, but girls के अंदर ये visible नहीं होता है. In girls, the larynx is not clearly visible from outside. Generally, the boy have low pitch or deep voice. तो लड़कों की आवाज़ कैसी होती है? भारी होती है. उनकी वॉइस जो होती है वो लो पिच्ड वॉइस होती है, जबकि गर्ल्स की कैसी होती है? उनकी हाई पिच साउंड होती है. During adolescence, the voice of boys become hoarse, but it usually normalize after a few weeks. चेंजेस इन बॉडी शेप. तो अगर आप बॉयज़ की बात करो तो उनके जो शोल्डर्स हैं वो ब्रॉड हो जाते हैं, चेस्ट ब्रॉड हो जाती है, मसल्स डेवलप हो जाते हैं बॉयज़ के अंदर. और वहीं अगर हम गर्ल्स की बात करें तो उनकी पेल्विक बोन जो है वो ग्रो करती है, हिप्स जो है वो उनके ब्रॉडर बन जाते हैं, एंड द ब्रेस्ट भी उनकी जो होती है वो एनलार्ज करती है. In boys, the shoulders become broader, chest becomes wider, muscles develop more in boys than in girls. In girls, pelvic bones grow and hips becomes broader, breast develops and increase in size. Increase in activity of sweat and oil glands. तो जब बच्चा एक teenager age में आता है तो जो उसके oil glands हैं, जो उसके sweat glands हैं, वो ज़्यादा active हो जाते हैं. Oil glands कौन से होते हैं? Sebaceous glands. तो क्या होता है कि उनको ज़्यादा पसीना भी उनको ज़्यादा आता है, उनके बॉडी से ऑयल भी ज़्यादा सिक्रीट होता है, इसीलिए उनकी स्किन पे एक्नेज देखने को मिलते हैं, पिंपल्स देखने को मिलते हैं. ड्यूरिंग प्यूबर्टी द सिक्रीशन फ्रॉम स्वेट एंड ऑयल ग्लैंड्स इंक्रीज, लीडिंग टू मोर स्वेटिंग. द स्किन बिकम्स ऑयली एंड दिस इंक्रीज ग्लैंड एक्टिविटी कैन कॉज एक्ने एंड पिम्पल्स ऑन द फेसेस ऑफ द एडल्ट्स. Development of sex organs. At puberty, the sex organs such as testes and penis in males and ovaries in female develop completely. तो यहाँ पर testes जो होते हैं वो functional हो जाते हैं, वो sperms produce करने लगते हैं. Similarly, ovaries के अंदर भी functional function शुरू हो जाता है. They start producing eggs. The testes begins producing sperms and the ovaries start releasing mature ova or eggs. All these changes that occur during adolescence are called as secondary sexual characters. These characteristics helps to distinguish a male from female. तो इनसे ही हमें पता चल जाता है कि organism male है या female है. All these changes are controlled by hormones. तो अब जितने भी ये changes body के अंदर होते हैं, जो secondary sexual characters हैं ये body में develop करते हैं because of the hormones. Now what are hormones? Hormones are the chemical substances that are secreted at a target organ by a gland which is called as endocrine gland. तो यही वो chemical substances हैं जिसकी वजह से हम distinguish कर पाते हैं कि एक organism male है या female है. Secondary sexual characters. Male and females develop sexual characters at birth. तो हम birth में भी हम क्या देखते हैं कि जो boy होता है उसके testes develop होते हैं, it has penis also, और जो girl होती हैं उनमें ovaries present होती हैं. But ये जो characters हैं ये distinguish कर रहे हैं एक male child को female child से. लेकिन उनकी body में आगे चल के जो changes होते हैं उनको हम बोलते हैं secondary sexual characters, जो बिल्कुल ही हमें बताते हैं कि physically एक person male है और physically दूसरा person female है.
There are two type of sexual characteristics, primary sexual characteristics and secondary sexual characteristics. Primary sexual characteristics वो होते हैं जो from birth present होते हैं, जैसे कि internal and external reproductive organs. In males ये कौन कौन से होते हैं? Testes, penis, seminal vesicles, और females में होते हैं ovaries, oviduct and uterus. लेकिन जो कैरेक्टरिस्टिक्स प्यूबर्टी पे डेवलप होते हैं उनको हम बोलते हैं सेकेंडरी सेक्शुअल कैरेक्टरिस्टिक्स, जो कि डिफ्रेंशिएट करते हैं एक मेल को फीमेल से. तो ये कौन कौन से हैं? इनसे पहले हम पहले एक एक्टिविटी देखते हैं चिल्ड्रन. द गिवन टेबल शोज अ कंपैरिजन ऑफ एवरेज रेट ऑफ इंक्रीज इन हाइट ऑफ बॉयज एंड गर्ल विद एज. दीज फिगर्स आर ओनली रिप्रेजेंटेटिव्स एंड मे बी एन इंडिविजुअल वेरिएशन. तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं? एज, यहाँ पे हमें 8 से लेके 18 तक की एज दी है, और यहाँ पे बॉयज़ की हाइट दी है और गर्ल्स की हाइट दी है. तो फुल हाइट इज़ कैलकुलेटेड बाय गिवन फॉर्मूला. हम इसमें फुल हाइट कैसे कैलकुलेट करेंगे? इन सेंटीमीटर, प्रेजेंट हाइट अपॉन फुल हाइट एट दिस एज इंटू 100 कर देंगे. तो इससे हमें एक बॉय की ग्रोथ पीरियड में कितनी हाइट है वो हमें पता चल जाएगी. सेकेंडरी सेक्शुअल कैरेक्टरिस्टिक्स इन मेल्स, तो यू कैन सी कि एक मेल के फेस पे बाल आने शुरू हो जाते हैं. फेशियल हेयर्स जो हैं लाइक मुस्टैचेस, बियर्ड, वो ग्रो करने लगती है. ग्रोथ ऑफ हेयर इन आर्मपिट्स, चेस्ट एंड इन प्यूबिक रीजन, वहाँ पर भी उनके जो हेयर्स का डेवलपमेंट है वो शुरू हो जाता है. डीपनिंग ऑफ वॉइस, उनकी आवाज़ जो है वो भारी हो जाती है. ब्रॉडनिंग ऑफ शोल्डर्स, शोल्डर्स ब्रॉड हो जाते हैं. मसल्स जो हैं बॉडी में डेवलप करती हैं. सेकेंडरी सेक्शुअल कैरेक्टरिस्टिक्स इन फीमेल्स, तो यहाँ पर हम क्या देखते हैं? एनलार्जमेंट ऑफ ब्रेस्ट, डेवलपमेंट ऑफ मिल्क सेक्रीटिंग ग्लैंड्स कॉल्ड मेमरी ग्लैंड्स इन द ब्रेस्ट. दूसरा, ग्रोथ ऑफ हेयर्स इन द आर्मपिट एज वेल एज इन प्यूबिक एरिया. ब्रॉडनिंग ऑफ हिप्स एंड पेल्विक बोन्स. सी द ट्रैक योर प्रोग्रेस चिल्ड्रन. पीरियड ऑफ ऑनसेट ऑफ सेक्शुअल मेच्योरिटी इन ह्यूमंस, इसे हम बोलते हैं प्यूबर्टी. सो यू विल राइट प्यूबर्टी हियर. सेकेंडरी सेक्शुअल कैरेक्टर्स इन गर्ल्स, तो इसमें आप कोई भी लिख सकते हो. डेवलपमेंट ऑफ हेयर्स इन आर्मपिट. अनदर नेम फॉर ऑयल ग्लैंड्स, इनको हम बोलते हैं सब एशियस ग्लैंड्स. हॉर्मोन्स, अब हॉर्मोन्स क्या होते हैं चिल्ड्रन? वी हैव ऑलरेडी डिस्कस. ये केमिकल सब्सटेंसेस होते हैं जो कि टारगेट ऑर्गन में ही सिक्रीट होते हैं, एंड देयर सिक्रीशन इज रिलीज्ड डायरेक्टली इनटू द ब्लड बाय द ग्लैंड्स विच प्रोड्यूस देम. और जिन ग्लैंड से हॉर्मोन्स प्रोड्यूस होते हैं उनको हम बोलते हैं एंडोक्राइन ग्लैंड्स. Hormones are the chemical substances responsible for initiating and controlling changes that occur during adolescence. They are secreted by endocrine glands. The male sex hormones, तो जो male sex hormones है जिसकी वजह से body के अंदर testes में sperms का development होता है, या जो male characteristics के लिए responsible है, वो hormone है testosterone. तो इसको कौन secrete करता है? ये secrete होते हैं by testes. और फीमेल का जो सेक्स हार्मोन है जो कि रिस्पॉन्सिबल है फॉर द डेवलपमेंट ऑफ फीमेल कैरेक्टरिस्टिक्स इन अ फीमेल, उसको हम बोलते हैं ऑस्ट्रोजन. इज सिक्रीटेड बाय ओवरीज. दी सेक्स हार्मोन्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर ब्रिंगिंग अबाउट चेंजेस इन बॉयज एंड गर्ल्स ड्यूरिंग प्यूबर्टी. द प्रोडक्शन ऑफ टेस्टोस्टेरोन एंड एस्ट्रोजन इज अंडर द कंट्रोल बाय हार्मोन. वो कहाँ से रिलीज होता है? वो रिलीज होता है फ्रॉम पिट्यूटरी ग्लैंड which is located in the brain. Estrogen is not a single hormone but collection of related steroid hormones. Children, reproductive phase in humans. Adolescent boys became capable of reproduction when their testes begin to produce sperm. तो ये बात हम already discuss कर चुके हैं कि बच्चों के अंदर secondary sexual characters कब develop होते हैं? At the time of puberty. Puberty के time पे ही testes जो हैं ड्यू टू द हॉर्मोन टेस्टोस्टेरोन दे स्टार्ट प्रोड्यूसिंग स्पर्म्स. और ऐसे ही गर्ल्स के अंदर भी एस्ट्रोजन की वजह से क्या होता है? ओवरीज जो है वो एग्स को प्रोडक्शन शुरू कर देती हैं. इन मेल्स द कैपेसिटी फॉर मेच्योरेशन एंड प्रोडक्शन ऑफ गेमीट्स लास्ट लॉन्गर दैन फीमेल.
लेकिन फीमेल के अंदर क्या होता है कि जो रिप्रोडक्टिव फेज है वो बिगिन करती है एट द एज ऑफ 10 to 12 years और ये लास्ट करती है अप टू 45 to 50 years। तो जब प्यूबर्टी के टाइम पे एक ओवा जो है वो मैच्योर होने लगता है और वन ओवा इज रिलीज्ड एवरी मंथ फ्रॉम वन ओवरी, द यूट्रस वॉल थिकन्स टू प्रिपेयर इटसेल्फ फॉर रिसीविंग एग। अगर वहाँ पर स्पर्म का प्रोडक्शन है, अगर वहाँ पे स्पर्म्स हैं, तो क्या होगा, एग जो है वो फर्टिलाइज हो जाएगा और फर्टिलाइज एग फर्दर डेवलपमेंट के लिए यूट्रस में आके अटैच हो जाएगा। लेकिन अगर वहाँ पर स्पर्म्स प्रेजेंट नहीं है तो क्या होगा, ये जो एग है ये ब्रेक डाउन कर जाएगा अलॉन्ग विद द लाइनिंग ऑफ यूट्रस, जिसको हम एंडोमेट्रियम बोलते हैं, वो भी ब्रेक कर जाएंगी एंड दे शेड ऑफ और गेट रिमूव फ्रॉम द बॉडी ऑफ फीमेल इन द फॉर्म ऑफ ब्लड। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं मेंस्ट्रुएशन। इफ द एग इज फर्टिलाइज्ड इज बिगिन टू डेवलप एंड दिस फेज इज कॉल्ड एज प्रेगनेंसी। However, if fertilization does not occur, the thick lining of the uterus along with the blood is shed. This process is called menstruation and it occurs approximately once every 28 days. तो ये 28 days की cycle है। Menstruation जो है females में stop हो जाता है at the age of 45 to 50 और इस stage को हम बोलते हैं menopause. ठीक है, तो जब एक फीमेल जो है वो सेक्शुअली एक्टिव हो जाती है, मतलब उसके ओवास जो है वो डेवलप होने शुरू हो जाते हैं, उसको हम बोलते हैं मेनार्क। और जब एक फीमेल के जो एग्स हैं, एग का प्रोडक्शन रुक जाता है एंड शी इज़ नो मोर सेक्शुअली एक्टिव, उस स्टेज को हम बोलते हैं मेनोपॉज। द इवेंट दैट अकर्स ड्यूरिंग मेंस्ट्रुअल साइकिल इंक्लूड्स मैच्योरेशन ऑफ एग एंड इट्स रिलीज, थिकनिंग ऑफ द यूट्रस वॉल। The uterus wall receives the egg if fertilization occurs, allowing further development to take place. The uterus wall sheds off as the menstrual bleeding if fertilization does not occur. Sex determination in humans. Now, children, जो zygote बनता है, it has thread-like structures, जिनको हम बोलते हैं chromosomes. तो क्रोमोसोम्स क्या होते हैं, क्रोमोसोम्स ही डिटरमाइन करते हैं वेदर द चाइल्ड विच इज़ बॉर्न इज मेल और फीमेल। तो इनके अंदर दो टाइप के क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं, एक होता है एक्स क्रोमोसोम और एक होता है वाई क्रोमोसोम। इफ़ अ चाइल्ड रिसीव्स बोथ एक्स क्रोमोसोम्स देन इट विल डेवलप इनटू अ फीमेल चाइल्ड, वेयर एज इफ़ अ चाइल्ड रिसीव्स एक्स एंड वाई क्रोमोसोम तो वो डेवलप होगा एक बॉय में। Zygote formed after the fusion of male and female gamete contains of thread-like structures called chromosomes, which are present in its nucleus. Each gamete contains 23 pairs of chromosome. इसमें से सिर्फ एक ही pair chromosomes का sex chromosomes होते हैं, बाकी सारों को हम बोलते हैं autosomes. तो 23 pairs of chromosomes come from the male parent and 23 comes from the female parent. इसीलिए humans के अंदर जो total chromosomes present होते हैं वो होते हैं 46, जिसमें से 44 तो होते हैं autosomes और सिर्फ दो क्रोमोसोम ऐसे होते हैं जो X और Y क्रोमोसोम हो सकते हैं या XX क्रोमोसोम हो सकते हैं। Of these, one pair of sex chromosome known as X and Y chromosomes, male have one X chromosome and one Y chromosome, जबकि female के पास दोनों ही X chromosomes होते हैं। The sex of baby is determined by the combination of sex chromosomes present in egg and sperm. An egg always contain X chromosomes, तो egg के पास तो हमेशा X ही chromosome होगा। अब ये डिपेंड करेगा कि उसके साथ कौन सा क्रोमोसोम आके फ्यूज़ करता है। अगर उसके साथ एक्स क्रोमोसोम आता है फ्रॉम मेल तो फीमेल चाइल्ड का डेवलपमेंट होगा, और अगर उसके साथ में फ्यूज आउट होता है वाई क्रोमोसोम फ्रॉम द मेल तो क्या होगा, एक बॉय का जन्म होगा। सो सेक्स डिटर्मिनेशन जो है इट टोटली डिपेंड्स ऑन द क्रोमोसोम बीइंग रिसीव्ड फ्रॉम द फादर। मदर इज नेवर एवर रिस्पॉन्सिबल फॉर द सेक्स डिटर्मिनेशन ऑफ द चाइल्ड। When the sperm containing X chromosome fuses with the egg containing X chromosome, the resulting zygote will have XX chromosome and will develop into a girl. When the sperm carrying a Y chromosome fuses with an egg, the zygote will have XY chromosome and will develop into a boy. So, आप यहाँ पे देख सकते हो, father के पास दो chromosomes हैं, एक X chromosome है और एक Y है,
और मदर के पास दोनों ही एक्स एक्स क्रोमोसोम्स हैं। फिर क्या होता है, इधर से एक्स लिया, इधर से वाई, एक्स एंड एक्स। सो जब एक्स वाला एक्स के साथ फ्यूज करेगा तो गर्ल चाइल्ड होगी, और जब वाई वाला एक्स के साथ फ्यूज आउट करेगा तो चाइल्ड का जो डेवलपमेंट है वो बॉय होगा। क्लिकीपीडिया चिल्ड्रन, इन सम एनिमल्स सच एज टर्टल्स एंड क्रोकोडाइल सेक्स इज डिटरमाइंड बाय द टेम्परेचर एट विच एग्स आर इनक्यूबेटेड। इफ द टेम्परेचर इज लो, मोर मेल्स डेवलप। However, if the nest are warmer, more females develop. Thus, the sex of a child depends upon entirely from the father. Father ही determine करता है कि एक बच्चे का sex क्या होगा, whether the child will be a male child or a female child. Human endocrine system. The human endocrine system has two type of glands. Children, दो type के glands हमारी body में operate करते हैं. एक होते हैं endocrine glands और एक होते हैं exocrine glands. एक्सोक्राइन ग्लैंड्स जो होते हैं वो अपनी सिक्रीशंस ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स जिनको हम डक्ट्स बोलते हैं उनमें डालते हैं। वो डायरेक्टली अपनी सिक्रीशन ब्लड में रिलीज नहीं करते हैं, इसीलिए उनको हम एक्सोक्राइन ग्लैंड्स बोलते हैं। जैसे कि सलाइवरी ग्लैंड्स हो गए, सबेशियस ग्लैंड्स हो गए, तो ये क्या कर रहे हैं, ये अपनी सिक्रीशन डक्ट में डालते हैं। लेकिन कुछ ग्लैंड्स ऐसे होते हैं जो अपनी सिक्रीशंस डायरेक्टली ब्लड में डालते हैं, एंड दे आर डक्टलेस, मतलब वो कोई डक्ट का यूज़ नहीं करते, किसी ट्यूब के अंदर वो अपनी सिक्रीशंस नहीं डालते हैं, तो उनको हम बोलते हैं एंडोक्राइन ग्लैंड्स। एक्सोक्राइन ग्लैंड, अ ग्लैंड दैट रिलीज इट्स सिक्रीशन थ्रू अ डक्ट इनटू अ स्पेसिफिक लोकेशन इज कॉल्ड एज एक्सोक्राइन ग्लैंड। फॉर एग्जाम्पल, सलाइवरी ग्लैंड सिक्रीट सलाइवा इनटू द माउथ थ्रू द सलाइवरी डक्ट्स। और वहीं एंडोक्राइन ग्लैंड्स जो होते हैं ये डक्टलेस होते हैं, ये अपनी सिक्रीशन, इनकी सिक्रीशंस को हम क्या बोलते हैं, हॉर्मोन्स। ये अपनी सिक्रीशंस डायरेक्टली ब्लड में डालते हैं, इनके पास कोई डक्ट नहीं होती। तो ये क्या क्या हैं, ये हैं पिट्यूटरी ग्लैंड, हाइपोथैलेमस, थायराइड ग्लैंड, पैराथायराइड ग्लैंड, एड्रीनल ग्लैंड, पीनियल ग्लैंड एंड रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स। द टेस्टीज इन द मेल एंड ओवरीज इन द फीमेल फॉर्म द रिप्रोडक्टिव एंडोक्राइन ग्लैंड। तो आप देख सकते हो कि जो हमारा हाइपोथैलेमस है, पिट्यूटरी ग्लैंड है, ये कहाँ पर लोकेटेड है, ब्रेन के पास। सिमिलरली पीनियल ग्लैंड भी यहीं प्रेजेंट है। आपकी नेक के पास प्रेजेंट होता है थायराइड ग्लैंड, देन यू हैव थायमस, पैंक्रियाज, एड्रीनल ग्लैंड। एड्रीनल ग्लैंड कहाँ प्रेजेंट होते हैं, एड्रीनल, किडनी को हम बोलते हैं रीनल, तो रीनल के जस्ट ऊपर प्रेजेंट होते हैं एड्रीनल ग्लैंड। देन यू हैव टेस्टीज इन मेल एंड ओवरीज इन फीमेल। एंडोक्राइन ग्लैंड्स डू नॉट हैव डक्ट, तो ये कैसे ग्लैंड्स हैं, ये डक्टलेस ग्लैंड हैं। एंडोक्राइन ग्लैंड सिक्रीट हॉर्मोन्स डायरेक्टली इनटू द ब्लड स्ट्रीम। ईच हॉर्मोन हैज स्पेसिफिक फंक्शन एंड एक्ट्स ऑन द सेल ऑफ अ पर्टिकुलर टिश्यू। द सेल्स ऑन विच अ हॉर्मोन एक्ट्स आर कॉल्ड एज टारगेट सेल्स। वंस द हॉर्मोन इज सिक्रीटेड, इट ट्रैवल्स थ्रू द ब्लड स्ट्रीम, रीचेज द टारगेट सेल एंड एक्ट ऑन इट। डिफरेंट एंडोक्राइन ग्लैंड्स कौन कौन से हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड, हाइपोथैलेमस, थायराइड, पैराथायराइड, एड्रीनल, पीनियल एंड रिप्रोडक्टिव। क्लिकीपीडिया चिल्ड्रन, एन ओवा हैज अ लाइफ स्पैन ऑफ 12 टू 24 आवर्स आफ्टर इट इज रिलीज फ्रॉम द ओवरी, व्हाइल दैट ऑफ अ स्पर्म इज 36 आवर्स। तो एंडोक्राइन ग्लैंड्स एंड द हॉर्मोन सिक्रीटेड बाय देम, इनके बारे में पढ़ते हैं चिल्ड्रन। सबसे पहला ग्लैंड है थायराइड। थायराइड जो हॉर्मोन सिक्रीट करता है ये है थायरोक्सिन। थायरोक्सिन स्टिमुलेट्स मेटाबॉलिज्म एंड ग्रोथ रेट। और अगर हमारी बॉडी में थायरोक्सिन की कमी हो जाती है तो हमें एक डिजीज हो जाती है जिसको बोला जाता है गॉइटर। गॉइटर में क्या होता है, आपकी गले में एनलार्जमेंट हो जाती है, गले में एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है जिसको हम बोलते हैं गॉइटर। देन यू हैव पैंक्रियाज। पैंक्रियाज जो हॉर्मोन सिक्रीट करते हैं इंसुलिन, तो ये हमारी बॉडी के अंदर ब्लड शुगर लेवल को मेंटेन रखता है, रेगुलेट्स द लेवल ऑफ शुगर इन द ब्लड। और अगर इसकी कमी हो जाती है तो हमें कौन सी डिजीज हो जाती है, डायबिटीज। एड्रीनल ग्लैंड सिक्रीट्स अ हॉर्मोन विच इज कॉल्ड एज एड्रीनलिन। एड्रीनलिन को हम इमरजेंसी हॉर्मोन भी बोलते हैं, विच प्रिपेयर्स द बॉडी ड्यूरिंग फ्लाइट एज वेल एज फाइट। तो जब हम लड़ रहे होते हैं या जब हमें बहुत तेज़ भागना होता है तब हमारी बॉडी जो है वो रिस्पायर करती है एनरोबिकली। तो हमारी बॉडी को ऐसा करने के लिए कौन प्रिपेयर करता है कि हमें फ़ाइट करनी है या हमें बहुत तेज़ भागना है,
इसके लिए हमें प्रिपेयर करता है हमारा इमरजेंसी हार्मोन जिसको हम बोलते हैं एड्रेनलिन. एड्रेनलिन हेल्प्स द बॉडी टू फाइट स्ट्रेस एंड इमरजेंसी सिचुएशंस. पिट्यूटरी तो मास्टर ग्लैंड है भाई. ये क्या क्या करता है, ये सेवरल हॉर्मोन्स की एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करता है, जैसे कि ग्रोथ हॉर्मोन है, थायराइड स्टिमुलेटिंग हॉर्मोन है. ऑल्सो कॉल्ड एज द मास्टर ग्लैंड एज इट कंट्रोल्स द एक्टिविटी ऑफ अदर ग्लैंड्स नेसेसरी फॉर नॉर्मल ग्रोथ, स्टिमुलेट्स थायराइड फॉर थायरोक्सिन प्रोडक्शन. रोल ऑफ हॉर्मोन्स इन अदर ऑर्गेनिज्म. चिल्ड्रन, हॉर्मोन सिर्फ ह्यूमंस की ही बॉडी में सिक्रीट नहीं होते, ये एनिमल्स की बॉडी में भी सिक्रीट होते हैं और ये बहुत इम्पॉर्टेंट होते हैं जब मेटामॉर्फिसिस होता है. जैसे कि अगर हम फ्रॉग की बात करें तो फ्रॉग के अंदर क्या हो रहा है, टैडपोल हैज़ टू डेवलप इंटू अ एडल्ट फ्रॉग. ये तभी होगा जब उसकी बॉडी में एक्सेस अमाउंट में थायरोक्सिन जो है वो सिक्रीट हो. अब थायरोक्सिन को स्टिमुलेट करता है आयोडीन, इसीलिए जो फ्रॉग है, जो टैडपोल है, इट हैज़ टू बी इन सॉल्ट वाटर, क्योंकि सॉल्ट वाटर आपको आयोडीन प्रोवाइड करता है. अगर सॉल्ट वाटर नहीं है, अगर आयोडीन नहीं है, तो थायरोक्सिन ग्लैंड, थायरोक्सिन हार्मोन जो है वो सिक्रीट नहीं होगा और टैडपोल जो है वो एडल्ट में चेंज नहीं हो पाएगा. तो हम यहाँ पे क्या देखते हैं कि जो हार्मोन्स हैं दे प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ अ यंग वन टू दी एडल्ट. हार्मोन ऑल्सो प्ले एन इंपॉर्टेंट रोल इन लाइव्स ऑफ अदर ऑर्गेनिजम्स. फॉर एग्जाम्पल, मेटामॉर्फिसिस, the process through which a tadpole turns into a frog occurs only in the presence of hormone thyroxine. Since the secretion of the hormone requires sufficient amount of iodine, tadpole need to live in salt water. If the water in which tadpole live is not salty, they will not mature into frogs. Insects such as ants secretes hormone jinko hum bolte hain pheromones, which help these insects to track more of their kinds. Have a look on track your progress children. Chemical substances secreted by endocrine gland. इनको हम क्या बोलते हैं, इनको बोलते हैं hormones. Female sex hormone, इसको हम बोलते हैं estrogen. The gland that secretes insulin, pancreas. Hormone that control metamorphosis in frog, thyroxine. Now children, let us discuss about the reproductive health of a individual or the adolescent child. It is important to maintain good health throughout life. So it is bahut zaruri hai ki hamari jo health hai wo har time, chahe hum ek baby hain, chahe adult hain aur old age mein kyun na ho, सभी में हमारी हेल्थ जो है वो अच्छी ही होनी चाहिए. तो अच्छी हेल्थ होने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए. सबसे पहली बात है, हमें बैलेंस डाइट खानी चाहिए. अकॉर्डिंग टू आवर एज, अकॉर्डिंग टू आवर सेक्स, हमें बैलेंस डाइट लेनी चाहिए, विच इज़ अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट ऑफ द जेंडर और द अकॉर्डिंग टू योर जॉब. आप किस टाइप की जॉब कर रहे हैं या आप कैसा काम कर रहे हैं, उसके ऊपर भी आपकी डाइट जो है वो डिपेंड होनी चाहिए. दूसरी चीज़, यू शुड मेंटेन गुड क्लेनलीनेस, यू शुड बी हाइजेनिक, है ना, अपनी हाइजीन मेंटेन रखनी चाहिए. अपने आसपास का एरिया भी हमें क्लीन रखना चाहिए, गुड सैनिटेशन होना चाहिए, एनवायरमेंट क्लीन होना चाहिए, ताकि हमारी फिजिकल और मेंटल दोनों ही ग्रोथ हो सके. बट इट इज़ एसेंशियली क्रूशियल ड्यूरिंग एडोलेसेंस व्हेन द बॉडी इज अंडरगोइंग सिग्निफिकेंट चेंजेस. तो जब आपने देखा है कि एडोलेसेंट एज में कोई बच्चा होता है, चाहे वो बॉय हो चाहे वो गर्ल हो, वो इमोशनली एंड फिजिकली दोनों ही तरीकों से वो ग्रो कर रहा है, तो ऐसे टाइम में उसके ऊपर ज़्यादा प्रेशर है, दैट ही शुड हैव मोर अमाउंट ऑफ गुड डाइट. टू मेंटेन हेल्दी बॉडी वन नीड्स बैलेंस्ड डाइट, पर्सनल हाइजीन, रेगुलर फिजिकल एक्सरसाइज एंड मस्ट अवॉइड एनी फॉर्म ऑफ एडिक्शन ऑफ ड्रग्स. तो यही वो एज होती है जब हमें अपने मम्मी पापा की बात इतनी अच्छी नहीं लगती जितनी कि फ्रेंड्स की बात अच्छी लगती है. यही वो टाइम होता है जब हम गलत संगत में पड़ सकते हैं एंड वी कैन गो फॉर ड्रग्स एंड एल्कोहल. तो हमें क्या करना चाहिए, इन सब चीज़ों से हमें दूर रहना चाहिए. न्यूट्रिशन नीड्स ऑफ एन एडोलेसेंट. अब आपको पता है कि एडोलेसेंट चाइल्ड क्या है, फटाफट से उसकी हाइट में ग्रोथ हो रहा है, बॉडी के अंदर डेवलपमेंट्स हो रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट के चेंजेस हो रहे हैं. तो ऐसे टाइम में एक एडोलेसेंट बच्चे को
अच्छी डाइट लेनी चाहिए, बैलेंस्ड डाइट लेनी चाहिए। उसकी डाइट में रिच अमाउंट ऑफ प्रोटीन होना चाहिए, कार्बोहाइड्रेट्स होना चाहिए, ताकि बॉडी में एक्सेस अमाउंट ऑफ एनर्जी भी लिबरेट हो सके एंड प्रोटीन बीइंग बिल्डिंग ब्लॉक्स उसकी बॉडी में वो ग्रोथ लेकर आ सके। द डाइट शुड ऑलवेज बी बैलेंस्ड एंड ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ ग्रोथ फ्रॉम चाइल्डहुड टू प्यूबर्टी इट मस्ट इंक्लूड ऑल एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स, सारे ही न्यूट्रिएंट्स उसकी डाइट में जो है वो होने चाहिए। फूड रिच इन मिनरल्स एंड विटामिंस अलॉन्ग विद कार्बोहाइड्रेट्स एंड प्रोटीन constitutes a balanced diet for an adolescent. Then personal hygiene. भाई personal hygiene is very important. हमें अपने आप को साफ सुथरा रखना चाहिए, तभी हमारा mind भी fresh रहता है. From childhood to end of life, observing personal hygiene is essential for healthy life. It also promotes good health. और girls को तो specially अपने आप को clean रखना चाहिए at the time of menstruation. फिजिकल एक्सरसाइज, नाउ चिल्ड्रन इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एवरी वन टू एक्सरसाइज, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी जो है वो अपनी बॉडी में से एग्जॉस्ट कर सकें एंड हमारी बॉडी जो है वो हेल्दी रह सके। टू रिमेन एक्टिव एंड कीप द बॉडी फिट, रेगुलर एक्सरसाइज इज अ मस्ट फॉर बॉयज एज वेल एज गर्ल। फिजिकल एक्सरसाइज, आउटडोर गेम्स, रनिंग अ शॉर्ट डिस्टेंस हेल्प कीप द बॉडी इन गुड शेप। आपकी बॉडी भी गुड शेप में रहेगी, माइंड भी रिलैक्स रहेगा। And when you go for playing games खेलते हो तो आप में team sportsmanship भी बढ़ती है, team spirit बढ़ती है, so you should always opt for physical exercise. No drugs and no smoking. It is the time children, adolescence वो time होता है जब हम गलत संगत में पड़ सकते हैं, क्योंकि हम emotionally weak होते हैं, so हम क्या करते हैं, हम drugs का सहारा ले लेते हैं या हम smoke की तरफ चले जाते हैं, which should be entirely avoided at this time. क्योंकि इनके जो हार्मफुल इफ़ेक्ट्स होते हैं वो अभी हमें पता नहीं चलते, बट इन द लॉन्ग रन ऑफ आवर लाइफ हमें पता चलता है कि ये जो ड्रग्स हैं, अल्कोहल है और इवन स्मोकिंग है, ये हमारी हेल्थ पे कितना एडवर्स इफेक्ट डालते हैं। ड्रग्स आर हार्मफुल टू हेल्थ एंड कैन इम्पार इंटेलिजेंस एंड बिहेवियर। सिरिंजेस यूज फॉर ड्रग मे ऑल्सो ट्रांसमिट एड्स एंड अदर फेटल डिजीजेज। टबैको स्मोकिंग एंड च्यूइंग इंक्लूडिंग गुटकास कैन कॉज कैंसर ऑफ माउथ, थ्रोट एंड लंग। स्मोकिंग pollutes environment फॉर अदर्स। तो चाहे आप स्मोक नहीं भी कर रहे, लेकिन अगर आप एक स्मोकर के पास बैठे हैं तो भी आप एक पैसिव स्मोकर हैं, वो स्मोक जो है वो आपके लंग्स तक भी रीच कर रहा है एंड इट कैन डैमेज योर लंग्स टू। सोशल ऑब्लिगेशंस, नाउ चिल्ड्रन बॉयज एंड गर्ल्स शुड रिस्पेक्ट ईच अदर्स जेंडर। बॉयज को गर्ल्स की रिस्पेक्ट करनी चाहिए और गर्ल्स को बॉयज़ की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। किसी को भी ये नहीं समझना चाहिए कि बॉय हूँ तो मैं सुपीरियर हूँ या गर्ल है तो वो इन्फीरियर है, ऐसा नहीं होता। दोनों ही समान जेंडर हैं, इसलिए दोनों को ही इक्वल राइट्स मिलने चाहिए। वन मस्ट रिस्पेक्ट वन सेल्फ एंड अदर्स। बॉय शुड नो हाउ टू रिस्पेक्ट गर्ल्स, बी सोशल बट टेक केयर टू अवॉइड एनी इनअप्रोप्रिएट कंटैक्ट विद योर फ्रेंड्स। Do not engage in behaviors such as which can lead to sexually transmitted disease which can have lifelong consequences. Avoid rushing into relationship until you are fully mature. तो ऐसे टाइम में हम क्या करते हैं, हम ऐसा रिलेशनशिप ढूंढना चाहते हैं जो हमें इमोशनली सपोर्ट करे, बट हमें हमेशा याद रखना चाहिए दैट रिलेशन शुड बी मेड ओनली वेन यू आर मेच्योर। बच्चों को इन सब चीज़ों से दूर ही रहना चाहिए और अपने स्टडीज़ पे ही फोकस करना चाहिए। Properly educated and well settled in life, soft-spoken, honest and respectful behavior is a sign of good social background. Gender issues and some social taboos. तो पहले के लोग क्या करते थे, उनमें बहुत सारे मिथ जो थे वो प्रचलित थे due to ignorance. लोग ज़्यादा educated नहीं होते थे, इसीलिए उनके अंदर कुछ जो मिथ थे वो बहुत popular थे, like गर्ल्स आर वीक एंड बॉयज आर स्ट्रॉन्ग, सो गर्ल्स शुड रिमेन इनडोर। पहले यही माना जाता था कि गर्ल्स को घर के अंदर ही रहना चाहिए, उनको घर के ही काम करने चाहिए, वेयर एज द बॉय शुड गो आउटसाइड एंड बी द अर्निंग मेम्बर ऑफ द फैमिली। लेकिन ये एक मिथ है, आजकल गर्ल्स भी उतना ही काम कर सकती हैं जितना कि कोई बॉय करता है। गर्ल्स आर नॉट केपेबल ऑफ परफॉर्मिंग सर्टन टास्क एज वेल एज बॉयज। तो ये सोचा जाता था कि जो काम लड़के कर सकते हैं वो लड़कियां नहीं कर सकती, बट दिस इज entirely रॉन्ग। अ गर्ल शुड नॉट हैंडल किचन ड्यूटीज ड्यूरिंग menstruation. नाउ menstruation इज अ natural प्रोसेस, सो वी शुड नॉट ऑलवेज पुट अ बर्डन ऑन अ गर्ल दैट शी शुड नॉट गो इन द किचन ड्यूरिंग menstruation. अ मदर ऑफ मेनी गर्ल्स इज consider अ बर्डन एंड unlucky. सो वी शुड ऑल वर्क टू discard these myths. तो you already have learned from this chapter,
that the sex of a child is determined by the father, not the mother. इसीलिए अगर किसी lady की लड़कियां होती हैं तो वी शुड नॉट ब्लेम हर, वी शुड नॉट कॉल हर अनलकी, क्योंकि जेंडर डिसाइड करना मदर का काम है ही नहीं. इट इज़ एंटायरली ऑन फादर्स क्रोमोजोम. सम ऑफ द सोशल टैबूज इन आवर सोसाइटी. आर सोसाइटी मस्ट लर्न दैट अर्ली मैरिज फॉर गर्ल इज नॉट अ हेल्दी प्रैक्टिस. भाई हमारे ही देश में पहले प्रचलित था कि लड़कियों की जो शादी होती थी वो 12-12, 13-13 साल की उम्र में लड़कियों की शादी कर दी जाती थी. एट दैट टाइम दे आर नॉट फिजिकली एज वेल एज मेंटली ग्रोन. तो जब वो फिजिकली और मेंटली ग्रोन नहीं होती हैं तो जो उनसे बेबीज होते हैं वो भी उतने मेच्योर या उतने हेल्दी नहीं होते. सो इट शुड ऑलवेज बी रिमेंबर्ड कि गर्ल्स की या बॉयज़ की शादी तभी करनी चाहिए जब वो फुली मेच्योर हों, उनकी एज मेच्योरिटी की हो. Our society must learn that early marriage for girl is not healthy practice. A girl below the age of 18 is still going through adolescence and is neither emotionally nor physically prepared for marriage. This affects the proper care of babies born to an immature mother. In some societies, due to dowry system or to assert male dominance, the head of the family may desire to have sons and no daughters. तो पहले यही प्रचलित था कि लोग सोचते थे कि हमारे सिर्फ बॉयज़ ही होने चाहिए, गर्ल्स नहीं होने चाहिए. इसीलिए उनको क्या करते थे, दे गो फॉर सेक्स डिटर्मिनेशन टेस्ट. और अगर वूम में गर्ल होती थी तो दे यूज़ टू किल हर. दिस वॉज कॉल्ड एज फीमेल इन्फेंटिसाइड. फीमेल इन्फेंटिसाइड की वजह से ही बॉयज़ और गर्ल्स का जो बैलेंस है वो बिगड़ गया था. In some societies, due to dowry system or ascend male dominance, the head family may desire to have sons and no daughters. It is common practice to determine the sex of fetus, and if the baby is girl, the mother may be forced to have an abortion, leading to infanticide. This is not only unhealthy but also treacherous for the young mother. Even the doctor who identifies sex of the fetus is committing crime. इसीलिए हमारे देश में सेक्स डिटर्मिनेशन को इलीगल कहा गया है. और अगर कोई डॉक्टर भी ऐसा काम करते हुए पकड़ा जाता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है. गर्ल्स शुड बी एजुकेटेड टू बी इकोनॉमिकली इंडिपेंडेंट. तो आजकल जैसे आपने देखा है सोसाइटी में बहुत सारे चेंजेस आ गए हैं. आजकल अगर बॉयज़ को पढ़ाया जाता है तो वहीं पे गर्ल्स को भी एजुकेट किया जाता है ताकि वो भी अपने पैरों पे खड़ी हो सके. दे कैन ऑल्सो लीड एन इंडिपेंडेंट लाइफ. बोथ बॉयज़ और गर्ल्स आर इक्वली इम्पॉर्टेंट इन बैलेंसिंग अ फैमिली. तो हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि एक लड़का ही इम्पॉर्टेंट है. जितना एक लड़का इम्पॉर्टेंट है उतनी ही एक गर्ल भी इम्पॉर्टेंट है फॉर अ फैमिली. Wonderbox Children, Sir Frederick Grant Benting, November 14, 1891, February 21, 1941, along with Charles H. Best, was the first to extract the insulin hormone from the pancreas. They injected insulin into the person who was suffering from diabetes. In 1923, Sir Frederick Grant Benting was awarded with a share of Nobel Prize for Physiology or medicine this achievement. Have a look on keywords children. Adolescence, the period when the body of growing children undergoes various changes leading to reproductive maturity. Puberty, the most important change in the body of boy and girl that makes them capable of reproduction. Adam's apple, during adolescence the voice box or the larynx grow more and can be seen as a protruding part of the throat. Hormone, a substance secreted from endocrine gland. Testosterone, male hormones released from the testes. Estrogen, female hormone produced by ovary. Pituitary, the master gland present in the brain. Menstruation, a physiological change that occurs in the uterus of a woman involving the shedding of thickened lining of the uterus along with its blood vessels. Have a look on exercise children. See the first one. Take the correct option. The period between puberty and adulthood is known as adolescence. So you will mark adolescence. In girls, dash mark the beginning of puberty, menstruation. Which of the following is not a secondary sexual characteristic observed in boys? Enlargement of breast. Which combination of sex chromosome is present in male? तो males में X and Y chromosomes जो है वो present होते हैं. Adrenaline is released by adrenal gland. Fill in the blanks children. X and Y chromosomes are called sex chromosomes. अब यहाँ पे
सेक्स क्रोमोसोम्स लिखेंगे। ग्रोथ स्पर्ट अकर्स फास्टर इन गर्ल्स एज कंपेयर टू बॉयज। सी द थर्ड वन चिल्ड्रन, इंक्रीज एक्टिविटी ऑफ डैश एंड डैश ग्लैंड लीड्स टू पिंपल्स। सो आप इसमें लिखेंगे स्वेट एंड सबेशियस, स्वेट एंड सबेशियस ग्लैंड। डैश ग्लैंड इज कॉल्ड द मास्टर ग्लैंड, इट इज पिट्यूटरी ग्लैंड। Hormones secreted in insects such as ants are called as pheromones. State whether the following statements are true or false. Lack of iodine causes swelling of the throat and this condition is called goiter. Yes, it is true. Reproductive phase in male lasts till the age of 45 to 50. No, it is false. The mother of a child determines its sex. False. The large voice box in male is an accessory sex organ. नहीं, ये भी नहीं है. This is also false. Girls should not take a bath during menstruation. Again, this is false. With this, we have come to the end of this chapter. Hope you have understood this chapter nicely, children. Stay tuned for the new video. Till then, goodbye.